बरगी बांध के कैचमेंट एरिया में लगातार हो रही बारिश के चलते बांध का जलस्तर बढ़ने पर बरगी डैम के 15 गेट खोल दिए गए हैं। बरगी डैम से छोड़े जा रहे पानी के चलते ग्वारी घाट, तिलवारा घाट, भेड़ा घाट और धुआंधार समेत नर्मदा के सभी तटों पर जल स्तर बहुत अधिक बढ़ा हुआ है। नर्मदा के सभी घाटों सहित यहां मौजूद मंदिर भी जलमग्न हो गए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, टीम पल पल इंडिया। आप देख रहे हैं पल पल इंडिया न्यूज, हर पल आपके साथ।